दोस्तों आज मैं बताऊंगा ब्रोजोडेक्स सिरप के फ़ायदे के बारे में। ब्रोजोडेक्स सिरप खांसी के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। ये फेफड़ों, सांसनाली और नाक के बलगम को पतला करने के काम करता है, जिससे इसे बाहर निकलता आसान हो जाता है। ये शरीर में ठंडक का एहसास भी पैदा करता है और गले के छोटे मोटे संक्रमण से राहत दिलाता है।